नीलांचल पर्वत की गोद में बसा माँ कामाख्या का मंदिर, जहाँ हर श्वास देवी की उपस्थिति का अनुभव कराती है। कहते हैं माँ कामाख्या प्रेम, करुणा और शक्ति की देवी है, परंतु जब संसार धर्म से भटक जाता है तो वही माँ श्राप का रूप धारण करती है। यह कथा उसी श्राप की है जिसने समय की दिशा ही बदल दी। एक ऐसा श्राप जिसने भक्तों को सिखाया माँ की शक्ति को कभी परखा नहीं जाता। बहुत समय पहले असम के उस क्षेत्र पर राजा वरुणेश का शासन था। वह धर्मनिष्ठ था, परंतु अत्यधिक अभिमानी भी। वह मानता था कि उसकी शक्ति, उसका साम्राज्य माँ कामाख्या के आशीर्वाद से नहीं, उसके कर्मों से है। एक दिन दरबार में उसने कहा, यदि देवी सच में मेरी रक्षक है तो उन्हें आज मेरे सामने आना चाहिए। दरबार में सन्नाटा छा गया। राजगुरु ने कांपते हुए कहा, महाराज, मां की परीक्षा मत लीजिए। वह सब जानती है, समय आने पर स्वयं प्रकट होती है। पर राजा ने हंसते हुए कहा, मुझे केवल शक्ति चाहिए, भक्ति नहीं। उस रात राजा ने निर्णय लिया, मैं मां कामाख्या को बलपूर्वक प्रकट करूंगा। उसने अपने तांत्रिकों को आदेश दिया, ऐसा यज्ञ करो कि देवी को आना ही पड़े। राजगुरु ने उसे रोका, यह अधर्म है महाराज, देवी की शक्ति को बुलाया नहीं जाता, वह स्वयं आती है। पर राजा नहीं माना। उसने गर्व से कहा, अगर वह सच में देवी है तो मेरे यज्ञ की अग्नि में प्रकट होकर दिखाएं। पूर्णिमा की रात थी। महल के सामने विशाल यज्ञ कुंड बनाया गया। चारों ओर लाल फूल, रक्त चंदन और तांत्रिक मंत्र गूंजने लगे। जैसे जैसे यज्ञ आगे बढ़ा, वातावरण भारी होता गया। दीपक की लौ नीली पड़ गई और हवा में भय का कंपन भर गया। अचानक आसमान में बिजली चमकी, एक गर्जना हुई और नीलांचल पर्वत कांप उठा। राजगुरु ने चिल्लाकर कहा, महाराज, देवी क्रोधित हो चुकी है, रुक जाइए। पर राजा गर्व से बोला, अब वह आएंगी क्योंकि मैंने उन्हें बुलाया है। अचानक मां कामाख्या का स्वर गूंजा, गंभीर गूंजता हुआ और सर्वशक्तिमान। राजा वरुणेश। धरती हिल उठी, आसमान लाल हो गया। मां का तेजस्वी स्वरूप यज्ञ कुंड की अग्नि से प्रकट हुआ। आंखों से प्रकाश की धाराएं, हाथों में त्रिशूल और कमल। मां बोली, तूने मेरी शक्ति को परखने का अपराध किया है। शक्ति को जो समझे उसे मैं आशीर्वाद देती हूँ, पर जो उसे बांधना चाहता है उसे मैं मुक्त करती हूँ उसके अहंकार से। राजा कांप उठा, वह घुटनों पर गिर गया। माँ, मुझसे भूल हो गई। पर माँ का स्वर और प्रखर हो गया, भूल नहीं, अपराध हुआ है। इस अपराध का दंड केवल तुझ पर नहीं, तेरे वंश पर भी होगा। माँ ने अपने नेत्र खोले, उनमें अग्नि थी परंतु आंसू भी। वरुणेश, तेरा नाम मिट जाएगा, तेरा वंश समाप्त होगा, पर तेरा राज्य जीवित रहेगा, ताकि लोग याद रखें कि जब शक्ति का अपमान होता है तो साम्राज्य नहीं, संस्कार नष्ट होते हैं। माँ ने अपना त्रिशूल आकाश की ओर उठाया और गर्जना हुई। नीलांचल पर्वत पर बिजली गिरी, महल की दीवारें दरक गईं। यज्ञ कुंड की अग्नि में वरुणेश गिर पड़ा और कुछ क्षणों में उसका नाम इतिहास से मिट गया। अगले दिन जब सूरज उगा, महल की जगह केवल खंडहर थे। राज्य के लोग भय से कांप उठे। राजगुरु ने घोषणा की, देवी ने राज्य को नहीं, अहंकार को भस्म किया है। नीलांचल पर्वत की धरती अब भी धुएं से भरी थी, पर मंदिर अछूता था। लोगों ने समझा, मां ने नाश नहीं किया, चेतावनी दी है। वह दिन मां के श्राप दिवस के रूप में जाना जाने लगा। हर वर्ष उस दिन कोई पूजा नहीं होती, बल्कि मौन साधना की जाती है।
ताकि मनुष्य अपने भीतर की विनम्रता को याद रखे। कहते हैं, आज भी जब कोई राजा, नेता या शक्तिशाली व्यक्ति माँ के मंदिर में अभिमान लेकर आता है, तो मंदिर की हवा भारी हो जाती है, घंटियां अपने आप बज उठती हैं और दीपक की लौ हिलती है, जैसे माँ फिर चेतावनी दे रही हो, अहंकार से मत आओ, भक्ति से आओ। भक्त कहते हैं, नीलांचल पर्वत पर कभी कभी हल्की गड़गड़ाहट सुनाई देती है। वह माँ के श्राप की गूंज है जो आज भी संसार को संतुलित रखती है। माँ कामाख्या कहती है, शक्ति का अर्थ शासन नहीं, संरक्षण है। जो शक्ति को अपने भीतर संभाल लेता है, वह सृष्टि को थामता है। पर जो शक्ति को अपने लिए बांधना चाहता है, वह स्वयं अपने विनाश का कारण बनता है। नीलांचल पर्वत आज भी उस श्राप को याद करता है। कभी कभी जब मंदिर में आरती के समय तेज हवा चलती है, तो दीपक की लौ झुक जाती है। लोग कहते हैं, वह माँ का संकेत है, भक्ति रखो, अभिमान नहीं। माँ कामाख्या का श्राप केवल दंड नहीं था, वह एक आशीर्वाद भी था, जिसने संसार को नम्रता और भक्ति का अर्थ सिखाया। माँ कामाख्या का श्राप जिसने सब कुछ बदल दिया, वह आज भी मानवता के लिए संदेश है कि शक्ति केवल पूजा नहीं जाती, उसे सम्मान दिया जाता है। जब तक भक्ति में विनम्रता है, माँ की कृपा बनी रहती है। पर जहाँ अहंकार जन्म लेता है, वहाँ माँ की ज्वाला जाग उठती है। जय माँ कामाख्या, जय माँ कामाख्या।